हमने इसको अच्छे से क्लीन कर लिया सारा हेड को। सारे जोड़े लोहे के टुकड़े आए थे, जितने भी केम के गरारी के टुकड़े जोड़े आए थे सारे निकाल लिए बाहर। टाइमिंग प्लेट की जगह सारी साफ़ कर ली हमने। यहाँ पे सारा सामान धो लिया हमने, चैम्बर धो लिया, पंप वम्प केम ऑयल पंप प्लेटें सारी कुछ धो लिया हमने। अब इसकी हम करेंगे फिटिंग। अपना सारा सामान एमजीपी का आ गया, रॉकर, टाइमिंग चैन, गरारियाँ, चैन, कैप्सूल सब कुछ आ गया अपना नवा एमजीपी का। अपनी टाइमिंग प्लेट आ गई है ऑयल पंप की। पहले कैप्सूल की जगह पे इंजन ऑयल लगाएंगे हम। सारे जगह लगा लेंगे 16 के 16 पे। हमने ऑयल लगा लिया सारा जगह। अब हम कैप्सूल घुसाएंगे। हमारे 16 के 16 कैप्सूल फंस गए हैं। अब हम रोकर फंसाएंगे। रोकर में यहाँ लॉक होता है अपने, जो हमने कैप्सूल के ऊपर रख के प्रेस कर देना बस। हमारे 16 के 16 रोकर ही फंस गए हैं। हल्की हल्की स्लैग लगा लेनी है हमें सारी जगह पैकिंगों पे, नाम मात्र लगानी है। हल्की हल्की हमने सारी जगह स्लैग लगा ली है। अब इसके हम इसकी पैकिंग लगाएंगे। हमने केम की पैकिंग रख दी है ऊपर इसके। अब इसके बाद पहले हम टाइमिंग लॉक करेंगे नीचे क्रैंक की, उसके बाद हम केम रखेंगे। यहाँ अपना गियर बक्स के नीचे एक सुराग होता है। बस मानो यहीं रुक जाओ, पीछे करो हल्का सा, हल्का पीछे, बस आगे पीछे करो बस। यहाँ पे अपनी टाइमिंग लॉक होगी फ्लाई व्हील पे। 5 नंबर हल्की लगा लो। हल्की हल्की पैकिंग ऊपर भी लगा लेनी, बिल्कुल ही लाइट लाइट, ठीक है जी, कि लीकेज की प्रॉब्लम अपने को ना हो, बार बार खोलने की झंझट ना करे। इस करके हल्की हल्की लगा लीजिए। हमने लाइट लाइट पैकिंग पे भी हमने एनाबॉन्ड लगा ली सारी जगह। तो हम केम रखेंगे इसकी। अब आपको केम की टाइमिंग दिखाते हैं। एक अपनी केम की टाइमिंग यहाँ पे होती है,
दूसरी साइड होती है अपनी। हम आपको अंदर से भी दिखाते हैं केम कहाँ लॉक होती है अपनी। यहाँ देखिए अपनी केम है, यहाँ पे कट बने हुए हैं लॉक करने के लिए, दोनों पास से दोनों केम हुए हैं। ठीक है जी, ये अपनी केम यहाँ पे लॉक है, टाइमिंग अपनी ओके है यहाँ पे। हम अब केम रख रहे हैं। अपनी केम फिट होगी ऊपर। अब इसके बोल्ट लगाएंगे सारे। ला बोल्ट ले। हम इसके अब केम के बोल्ट लगा रहे हैं सारे। पहले एक बार सारे बोल्ट रख लेने ऊपर टापे पे। उसमें एक बोल्ट बड़ा होता अपना इस जगह। हम टाइट करेंगे इसको। सारे धीरे धीरे मिलाने, पहले हल्के हल्के। क्या देख लेता हूँ ना, पता लगे। अपनी टाइमिंग यहाँ चढ़ गई है, हम केम का ना टाइट कर रहे हैं। अपना केम का ना टाइट हो गया और अपनी टाइमिंग चैन भी चढ़ गई है। अब इसको हम टाइमिंग प्लेट लगाएंगे। ये एडजस्टर का लॉक है, इसको हमने बाहर खींच लेना है और हमारी टाइमिंग चैन टाइट हो गई है। अपनी टाइमिंग प्लेट लग गई है, उसके अब हम बोल्ट लगा रहे सारे। उसके बाकी सारी फिटिंग करके फिर स्टार्ट करेंगे गाड़ी। मैंने कर दी सारी इसकी फिटिंग प्रॉपर सारी। अब हम गाड़ी को स्टार्ट करेंगे। मोनू सेल्फ मार। अपनी गाड़ी हो गई स्टार्ट और इंजन का साउंड भी एकदम स्मूथ हो गया। और हमने सारी लीकेज लुकेज चेक कर ली इसकी, कहीं से कोई लीकेज नहीं है।